आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है जिसका मफहूम ये है, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो आदमी 3 मरतबा सुबह और 3 मरतबा शाम को इस दुआ के पढ़ने का एहतमाम करेगा, अल्लाह पाक 4 बड़ी बीमारियों से इसकी हिफाजत करेंगे। पहली बीमारी जुज़ाम, दूसरी बीमारी मजनून, कभी पागल नहीं होगा, तीसरी बीमारी कभी अंधा नहीं होगा, और चौथी बीमारी मौत तक अल्लाह फालज जैसी बीमारी से इसकी हिफाजत करेंगे। दुआ के अल्फाज मुख्तसर हैं, याद भी कर लें और अपने भाइयों से दोस्तों से शेयर भी कर लें और सवाब की नीयत से शेयर कर लें। अगर मेरी आपकी इस शेयर करने से किसी भाई ने इस दुआ को याद कर लिया तो ये मेरी आपकी नजात के लिए काफी हो जाएगा। दुआ के अल्फाज हैं, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम। बस सिर्फ इतना पढ़ना है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये भी फरमान है कि अल्लाह रोशन रखे उस शख्स का चेहरा जो मेरी हदीस को सुने और इसको आगे पहुंचाए।